मध्य प्रदेश में 16 और राजस्थान में 4 बच्चों की मौत। बताया जा रहा है कि कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप इसका कारण हो सकता है। रिपोर्ट्स में दावा है कि इस सिरप में वो केमिकल मिला है जिससे इंजन ऑयल बनाया जाता है। लेकिन ज़रूरी है कि घबराएं नहीं, सतर्क रहें। अभी जांच चल रही है और असली सच्चाई सामने आनी बाकी है। अगर आपके घर में यही सिरप है तो उसका बैच नंबर और कंपनी नाम तुरंत चेक करें। बच्चों को बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी सिरप न दें। किसी भी असामान्य लक्षण पर डॉक्टर या हेल्थ सेंटर से संपर्क करें। संदिग्ध दवा की सूचना हेल्थ विभाग को दें। याद रखें, जांच पूरी होने से पहले किसी नतीजे पर न पहुंचें। गलत जानकारी डर फैलाती है, सावधानी नहीं। सत्यापित खबरों पर भरोसा करें। बच्चों की सुरक्षा को प्राथमिकता दें। सावधान रहें, सुरक्षित रहें। सच्ची जानकारी ही असली सुरक्षा है। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी और नए अंदाज के साथ। तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।